वायरलेस कॉलर माइक है, तो इसकी अभी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ मैं। ये सील्ड है बिल्कुल। तो ये देखिए, बॉक्स में ये हमारा चार्जिंग केस है और इसी के अंदर ये दो माइक मिलते हैं। ये देखिए, रेडर का इस पे भी ब्रांडिंग है और यहाँ से रिकॉर्ड होगा। ये यहाँ पे लाइट जलती है, ये देखिए छोटा सा लाइट है। इधर बटन है और इधर टाइप क्लिप है, इसको आप अपने कॉलर में लगा सकते हैं। और यहाँ पे टाइप सी का जैक है। ये हमारा दूसरा माइक है, सेम वैसे ही। और ये रिसीवर है, इस पर भी रेडर का देखिए ब्रांडिंग है, टाइप सी। तो ये है, और ये आईफोन के लिए लाइटिंग कनेक्टर है। इसको इसमें से कनेक्ट कर लेना है। ये देखिए लगा दिया और ये आईफोन में लग जाएगा, तो आईफोन में आप रिकॉर्ड कर सकते हैं इसके थ्रू। और एक ये छोटा सा बॉक्स है, एक छोटा सा ये केबल है बेसिकली चार्ज करने के लिए, टाइप सी। और एक साइड में है यूएसबी है। इतने सारे चीज़ मिले हैं। ये देखिए चार्जिंग केस में भी यहाँ पे दिया है टाइप सी, यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं। यूजर मैनुअल है, इंस्ट्रक्शन वगैरह देखिए दिया हुआ कि कैसे इसको यूज करना है। तो चलिए अब मैं इसकी ऑडियो क्वालिटी आपको दिखाता हूँ। तो ये मेरा मोबाइल है सैमसंग का। अगर आपका मोबाइल है तो कोई भी थर्ड पार्टी ऐप की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर किसी दूसरे ब्रांड का मोबाइल है तो आपको ओपन कैमरा इंस्टॉल करना पड़ेगा मोबाइल में, तो वो ये रिकॉर्ड करेगा। तो ये देखिए रिसीवर है, तो टाइप सी जैक है। ये रिसीवर को इंसर्ट किया इसमें, और उसके बाद ये दोनों माइक का इधर देखिए पावर बटन है, तो इसको दबा के ऑन करना है। ये देखिए ग्रीन लाइट जल रही है, मतलब ये कनेक्ट हो गया। तो दोनों माइक को मैंने कॉलर में कनेक्ट कर लिया है। और अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हैं, साउंड क्वालिटी, ये इस माइक के थ्रू, कॉलर माइक के थ्रू मेरा सैमसंग का जो मोबाइल है और बाय डिफॉल्ट जो स्टॉक कैमरा है उससे रिकॉर्ड हो रही है। तो आपको आइडिया आ गया होगा कि कैसा इसका साउंड क्वालिटी है, इसका कैसा नॉइस रिडक्शन है, नॉइस रिडक्शन होता है कि नहीं होता है, कैसा क्लियर साउंड आ रहा है नहीं आ रहा है। ये सब कुछ लाइव रिकॉर्डिंग है, तो मुझे नहीं पता क्योंकि मैंने अभी सुना नहीं है इसका ऑडियो क्वालिटी। जब रिकॉर्ड होगा उसके बाद मैं सुनूंगा, तो आप खुद जज कर सकते हैं कि इसकी कैसी ऑडियो क्वालिटी है। और ये 1000 रुपीज का मुझे पड़ा है फ्लिपकार्ट से। 999 रुपीज था और 2 रुपए और एक्स्ट्रा चार्ज हुआ, तो 1002 रुपए लगा। तो आप चाहे तो इसको ऑर्डर कर सकते हैं। मेरा वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। और मेरा अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक कर देना। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इसी तरह का वीडियो मैं आपके लिए लाते रहता हूँ।